दोस्तों फलों का सीज़न फिर से आने वाला है और अभी हरे से फल लगे हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये कौन सा फल है आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अभी ये बहुत छोटे हैं, बाद में ये बड़े हो जाएंगे, फिर इसका जो है इसको तोड़ा जाएगा, तोड़ के फिर इसको इकट्ठा रखा जाएगा, फिर ये पकेगा और उसके बाद इसका जूस बनेगा और लोग खाएंगे। तो आप लोग बताइएगा ये कौन सा फल है। और ऐसे ढेर सारे लगे हैं, आप सभी लोग देख सकते हैं। अभी हरे हरे से हैं लेकिन ढेर सारे लगे हैं यहाँ पे ऐसे। ये देखो कैसे लगे हुए हैं, देखने में इतने सुंदर लगते हैं ना ये फल, कोई जवाब नहीं है। जैसे जैसे इसका कलर आएगा और भी सुंदर लगेगा। चारों तरफ लगा हुआ है, ऐसा नहीं है कि एक ही जगह लगा हुआ है, मतलब इतना फल लगा हुआ है, चारों तरफ लगे हैं भाई। कोई कह नहीं सकता कि इसमें एक ही फल है, बहुत लगा है, बहुत फल होता है। कैंपस वगैरह में तो ऐसे ही फल है। देख रहे हैं कैसे फल लगा हुआ है चारों तरफ, कितना सारा फल है। तो दोस्तों ऐसे ही फल होते हैं और जब ये पकेंगे तो बहुत सुंदर आएगा इसका कलर। और ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छा फल माना जाता है। जूस वगैरह इसका बनता है, आँखों की रोशनी बढ़ती है। और आप लोगों के यहाँ कौन से पेड़ हैं फल के, आप लोग ज़रूर हमें बताइएगा। और घर में ज़्यादा से ज़्यादा बागवानी लगाइए, बागवानी कीजिए, क्योंकि नेचुरल ब्यूटी होती है ना, बहुत सुंदर लगता है। यहाँ देखिए ऊपर भी ऐसे फूल लगे हुए हैं चारों तरफ, मतलब एकदम अच्छी सी हवा और सुंदर सा व्यू आप सभी को देखने को मिल रहा होगा। और ये सारी चीज़ें तो चलो कैंपस में है ही है, हमारे घर पे भी लगा हुआ है। फ्रूट्स वगैरह लगाने से क्या है ना कि इंसान को पॉजिटिव एनर्जी मिलती है और अच्छा लगता है। तो गाइस आप लोग बताइएगा कि आपको कैसा लगा हमारा ब्लॉग, और आपके यहाँ कौन कौन सा फ्रूट का फल है, फ्रूट का पेड़ है, ठीक है।